जी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। कल्टस VXR फ्रंट व्हील नॉइजी ब्रेक इशू आ रहा है। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा, इसलिए मैंने पहले भी खोल लिया है ताकि आप लोगों को ये दिखा सकूँ। जब आप ब्रेक अप्लाई करते हैं तो चुर चुर की आवाज़ें आती हैं। तो वो साहब लेकर आए मेरे पास, मैंने कहा चलो मैं इसको चेक करता हूँ। तो ये इसका जो है ना डिस्क प्लेट जो है, तवा जिसे कहते हैं, ये इसकी कंडीशन आप लोगों के सामने बिल्कुल ब्रेक इन लगने की वजह से एक तो इसकी डिस्क पैड भी ख़त्म है, बिल्कुल एंड है इसका, और प्लस जिसकी वजह से डिस्क पैड ख़त्म होने की वजह से वो अप्लाई करता रहे, ब्रेक चलाता रहे, तो ये इसकी डिस्क पैड जो है उसकी रगड़ की वजह से तभी को भी नुकसान पहुंच गया है। तो लिहाजा जब भी आपको इस तरह का इशू हो तो इन टाइम जो है ना आप इसका ब्रेक का इशू चेक करवाएं मैकेनिक से, और ताकि आपको कम से कम इसकी बचत हो। और डिस्क पैड चेंज कराना पड़े, डिस्क पैड बंदा चेंज करा ले। अभी इसको तवे भी खोलने पड़ेंगे दोनों, उसको टूल भी लगाना पड़ेगा, फिर उसके बाद फिटिंग होगी, फिर नए डिस्क पैड भी लगने पड़ेंगे, क्योंकि ये अभी डबल खर्चा हो गया। तो ये वीडियो देखते रहिए इंशाल्लाह, इसको फिर टूल लगवा के फिर इंशाल्लाह ये करते हैं, देखते हैं, फिर वीडियो देखते रहिए जी फ्रेंड्स। तो ये तवा तैयार है, अभी टूल लग गया है इस पर, देखें बिल्कुल शाइनिंग कर रहे हैं। इसको फिट करते हैं इंशाल्लाह। इस तरह इसकी फिटिंग हो जाएगी। ठीक है जी। ये डिस्क प्लेट को टूल लग रहा है, जिसे तवा कहते हैं। कल्टस VXR डिस्क प्लेट। बाउंड्री वर्क इन प्रोग्रेस। ये है जनाब साकिब महमूद कुरैशी, अटक सिटी रोड। ये हमारे शागिर्द हैं। ये साकिब महमूद कुरैशी साहब हैं, उस्ताद ऑफ दिस शॉप।